तो लास्ट टाइम जब मैंने रेसिडेंट एविल 8 खेला था तब मुझे इतना पता था कि रेसिडेंट एविल 8 जो है खत्म हो चुका है, बट उसके बाद में जब मैंने उसकी बोनसेस चेक की तब मुझे पता चला कि यहाँ पर रेसिडेंट एविल विलेज तो खत्म हो चुका है, यानी कि रोज की रेड की स्टोरी वो यहाँ पे खत्म हो चुकी है, लेकिन अभी उसकी बेटी की स्टोरी बाकी है, यानी कि शेडो ऑफ द रोज। तो ये जो गेम है वो आज से हम यहाँ पे स्टार्ट करने जा रहे हैं, और ये जो स्टोरी है वो रेसिडेंट एविल गेम के अंदर ही कहीं ना कहीं जो है प्लॉट हो रखी है। तो आज जो हम इस गेम को खेलने वाले हैं स्टार्टिंग से, और आपको काफी ज्यादा मजा आने वाला है क्योंकि ये ना एक अलग तरीके की स्टोरी है और साथ ही साथ में डरावनी भी होने वाली है। तो फटाफट से इस गेम को स्टार्ट कर लेते हैं। ऑलराइट, तो जैसा कि अभी आप यहां पर देख सकते हैं, ये यहां पे मेरे हिसाब से उस विलेज में से हटके ना एक सिटी में आ चुके हैं, और इस बंदा जो बैठा है इसके बारे में तो मुझे कुछ पता नहीं है। Sorry, I'm लेकिन It's okay, I'm just enjoying the day. ये जो आ रहा है इसके बारे में मुझे पता है, ये है अपनी रोज, रोज विंटर्स, ईथन की बेटी। I see what he puts you and the rest of his hound wolf squad through. No, thank you. It's not about that. It is about you. Me? I worry about you. How are things at school? ये मेरे हिसाब से क्रिस है क्या? That's what you wanted to talk to me about? लेकिन क्रिस ऐसा कब से लगने लगा भाई? वो क्रिस तो किसी कमांडो टीम में था। They still treated me like a freak? Hey. Look at me. You are not a freak. I am. You know I am. That's why I keep my distance from everybody at school. If they knew what I really was. So. ये क्रिस है, अगर तू ऐसे कपड़ों में है तो मुझे पता नहीं है। Talk to? About what? How I'm hardly even human? How I'm some kind of horrendous monster? Hey, it's okay. I hardly ever murder my friends. If there were a way to get rid of your powers. All right, तो ये जो भी है ना, ये इसकी powers के बारे में बात कर रहा है, जो कि आप सभी को तो पता ही होगा अगर आपने last वाला episode देखा होगा तो. You already know about Miranda. All right. To my seat, how she researched it obsessively. तो मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि ये साइंटिस्ट है, ये क्रिस नहीं है. Like me. Exactly. What you don't know is that we recently found some of her research. हाँ, तो ये किसी टाइप का साइंटिस्ट है. She discovered a purifying crystal that can remove the mutamycete from its host. Purifying crystal? If we can get our hands on one of these, we might be able to weaken or remove your powers entirely. Are you kidding me? No. No, but her notes are incomplete. However, I think I have an idea where we can find the rest of her research. Let's do it. Let's find it. Where is it? In there. All right. What? That's you a fragment of the Megamycete. It absorbs and stores memories from people who pass away in close proximity, including Miranda and everything she knows. If you enter its consciousness, you might be able to solve the mystery of the purifying crystal. Wait, what do you mean enter its consciousness? So your deep connection will allow you to explore the information within. That sounds crazy. You sound crazy. Yes. Yes. Yes, Rose, but not dangerous. Right? Think of it just like walking through somebody else's memories. You really think this can work? I think it's worth trying. ये मेरे हिसाब से कुछ भी टेस्ट कर रहा है, कुछ भी एक्सपेरिमेंट कर रहा है रोज के साथ। ये चाहता है कि How do I even do this? मतलब ये रोज चाहती है कि इसकी जो पावर्स है वो चली जाए। I don't know. Try जो कि मेटामाइसीट करके कोई चीज है, जो कि इसकी बॉडी के अंदर है और वो इसकी कह सकते हैं सुपर पावर्स। और ये अगर इस जार के अंदर रखी हुई इस लिक्विड के अंदर जाएगी तो शायद से, या ये इसको टच वगैरह करेगी जो भी है, तो शायद से ये कनेक्शन बना सकती है इससे। और वो जो एक प्यूरीफाइंग क्रिस्टल है उसको इसको ढूंढना है, और उसी से इसकी जो कह सकते हैं म्यूटामाइसी पावर है वो जा सकती है एक प्यूरीफाइंग क्रिस्टल से। Stay away from us, you freak. Imagine wanting to be friends She's with her. Definitely. Ew, something just moved on her hand. What's wrong with her? Shut up. All right.
freak. तो ये शायद अपनी मेमोरीज में चली गई है उसको टच करने के चक्कर में। इस गेम का जो कॉन्सेप्ट है वो पूरी तरीके से अलग है और पता नहीं अभी ये किधर है। एक सेकेंड। ऑल राइट, तो ये लैब में अकेली अभी तक है और वो जिसके साथ था वो किधर गया? की, उसका नाम की है, बताओ। शॉर्ट शॉर्ट में देने की क्या जरूरत है भाई, मुझे भी तो पता चले उसका नाम क्या है। ऑल राइट, तो यहाँ पे अभी मुझे प्यूरीफाइंग क्रिस्टल फाइंड करना है और मैंने उसको टच इसलिए किया था जिसके लिए मैं मतलब प्यूरीफाइंग क्रिस्टल को देख सकूँ, लेकिन यहाँ पे तो स्कैम ही हो रखा है मेरे साथ कि जो प्यूरीफाइंग क्रिस्टल है वही जो है मुझे अब तक नहीं मिला और मैं एक उसी लैब में वापस मतलब जो अपनी रोज़ है वो जागी है और सामने की तरफ ना यहाँ पे एग्जिट लिखा हुआ है। अब मुझे पता नहीं कि मैं किधर हूँ। ओके, मैं लैबोरेटरी में हूँ और मुझे प्यूरीफाइंग क्रिस्टल ढूंढना है, वो तो मुझे भी पता है, लेकिन भाई इस लैब के बाहर तो शहर था नियो, क्या क्या कौन सा शहर था वो, लेकिन ये कौन, ये किधर आ गया मैं भाई? इससे अच्छी तो मेरी लैब अच्छी लग रही है। लैब इन्होंने अंडरग्राउंड बनाई, क्या क्या किया क्या इन्होंने? एक सेकेंड, ये टेढ़ा टेढ़ा क्यों लग रहा है मुझे यार? ओके, तो ये पहले पिंक कलर का था ना, अब ये रेड कलर का कैसे हो गया? ऑल राइट, तो मैं ना उस प्यूरीफाइंग क्रिस्टल को ढूंढने के चक्कर में मैं पता नहीं किधर आ गया हूं और ये मेरे हिसाब से जेल टाइप की लग रही है और यहां पे एक नोट भी लिखा हुआ था, इफ आई एम नॉट क्विक आई विल बी द नेक्स्ट। ऑल राइट, तो भैया ये मेरे हिसाब से मैं वापस से उसी कासल में आ गया हूँ क्योंकि ये मुझे कासल टाइप का जो एरिया है वो लग रहा है और ये पता नहीं क्या चीज़ है, रेड रेड, ये पता नहीं ब्लड टाइप का कुछ है ये, जिसके बारे में मुझे नहीं पता और ये हर जगह है, ये टपक रहा है, क्या सीन है इसका? ऑल राइट, यहाँ पे कुछ पड़ा है, किसी का जूता पड़ा है जिसके बारे में मुझे नहीं पता है, जूते पे कुछ लिखा नहीं है, उसकी का तो जूता नहीं है ये, वो शायद मुझसे जल्दी उठ गया हो, लेकिन उसने तो उसको टच ही नहीं किया था ना, तो इसका जूता नहीं हो सकता है। ऑल राइट, तो यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है, जाऊँ किधर फिर मैं? आगे की तरफ तो यहाँ रास्ता ही नहीं था ना। ओके, है रास्ता है इधर भी, मैं हूँ किधर भाई? लैबोरेटरी से मैं इतनी ज़्यादा दूर आ चुका हूँ और मुझे ये ही नहीं पता मैं अभी हूँ किधर। मुझे इतना पता चल चुका है कि यहाँ पे जाले वाले लगे हैं तो 100% ये मैं कासल के, ये क्या था, मैं टॉर्च चालू कर। ओके, ये कौन है अब? ओ हेलो, इज समवन देयर? डेंजरस हियर, व्हाट इज, व्हाई? Hang tight. I'm gonna see if I can find a key. Okay. तो यहाँ पर कोई तो है, चलो, लेकिन मुझे पता नहीं है ये इतनी देर तक यहाँ पे अलाइव कैसे है। मैं किसी अंडरग्राउंड टनल में तो नहीं हूँ, ऐसे बड़े बड़े कंटेनर तो ना मतलब काफी टाइम पहले रखे जाते थे वाइन वगैरह को होल्ड करने के लिए। ओके, मैं श्योर हूँ, मैं अब श्योर हो चुका हूँ पूरी तरीके से कि मैं किधर हूँ, मैं हूँ वहीं पर। ओके, ये मेरे ऊपर गिर जाता तो? That's my name. All right. पता नहीं रैबिट वैबिट की बात क्या हो रखी है इसके अंदर, मुझे आवाज़ आ रही है इधर से, मैं नहीं जा रहा। यहाँ पे कुछ था ना, सेकेंड, मुझे चाबी चाहिए एक तो वो गेट खोलने के लिए। ये क्या है भाई, लटक क्यों रहा है ऐसा? ये ऑल राइट, ये मरे हुए लोग पड़े हैं क्या?
मुझे ऐसे लग रहा है मैं झुक भी नहीं सकता ना यहाँ से, क्राउच भी नहीं कर सकता मैं। ये क्या लिखा है पता नहीं कौन सी लैंग्वेज में लिखा है क्योंकि मैं उसे पढ़ नहीं सकता, लेकिन मुझे अभी जाना यहीं पड़ेगा क्योंकि मुझे लग रहा है कि यही एक रास्ता बचा है। ओके और राइट, यहाँ पर भी वही चीज़ है। सेल की ऑल राइट, तो यहाँ पर जो है मुझे सेल की जो चाबी है ये मुझे मिल चुकी है, और ये इसके अंदर पैर क्यों रख रही है ये मुझे समझ नहीं आ रहा, इसके जूते गीले नहीं हो रहे। ऑल राइट एक सेकेंड, ये इसके अंदर से कौन आ रहा है? क्या पता ये है क्या चीज, और ये यहाँ पे हो क्यों रखी है? खैर मेरे पास जो चाबी है ये मेरे पास है ना, ठीक है चाबी मेरे पास है, मैं वापस उसी जगह पे जाता। भाई ये इसकी विस्कोसिटी बहुत ज्यादा है, और ये अभी हर जगह है, पहले नहीं थी सारी जगहों पे, ये अभी फैलती जा रही है। या तो ओ भाई ये अंदर आ रहा है बहुत जल्दी जल्दी, जहाँ से भी आ रहा है बहुत जल्दी जल्दी अंदर की तरफ आ रहा है। मुझे आइडिया नहीं है ये है क्या चीज़, लेकिन कुछ ना कुछ तो है, ये बढ़ते जा रहा है। खैर मैं यहाँ पे वापस आ चुका हूँ, इसके अंदर कौन है भाई? हेलो हेलो एक सेकेंड, हेलो ठीक है। अच्छा इसकी उसमें जैकेट में ना वो लगा हुआ है, ये ड्राइंग बना रखी है इसने, और ये इसने इसको फिर से पकड़ लिया है। ये मुझे पता नहीं चल रहा है इसके अंदर से कौन है। ओके ओके वाओ, अब ये कौन है? इसका पूरा जीन्स जो है गंदा हो चुका है। Thank you. That was a... एक सेकेंड, like... ये मुझे एवेलिन की जैसी क्यों लग रही है, उसकी बेटी, इसने बस काले कपड़े पहने हैं, मिरांडा की बेटी लग रही है मुझे, लेकिन इसकी शक्ल और इसकी शक्ल दोनों मैचिंग कर रही हैं। और इतनी देर तक यहाँ पे कैसे, और इसकी स्किन तो देखो कितनी बढ़िया है, मतलब इतने टाइम से यहाँ पे है और कैसे सरवाइव कर रही होगी ये, कुछ आइडिया नहीं है मुझे। खैर मुझे इसके पीछे पीछे चलते रहना चाहिए, ये बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी जा रही है। wait, wait up. ओ हेलो, कहाँ गायब हो गई? ओ भाई वो रही, इतनी जल्दी जल्दी जाना सही नहीं है। एक सेकेंड, हाँ मैं भाई सोच रहा था। Help me lift. Okay. ये बॉडीज हैं मरे हुए लोगों की, तभी इतनी फ्लेक्सिबल है। ऐसे बंद करके रख देते हैं ना, बदबू भी नहीं आती, बताओ। Hey, wait, where are you going? मुझे भी जाना चाहिए क्या? Okay. पहले क्राउच का बटन नहीं आ रहा था, बट अभी क्राउच नहीं हुई है, सीधे जाके लेट गई है। ठीक है यहाँ पर भी है ये, ये कौन है? ठीक है me. ये सबके सब सेम ही क्यों हैं यार? Do you know what's happening here? Hey. लीवर नहीं इधर। Switch handles. हाँ लीवर नहीं इधर। Oh no. It's gone. अब स्विच हैंडल किधर मिलेगा? मरवा दिया, मैं यहाँ से आया था। ठीक है मुझे यहीं कहीं मिलना चाहिए। Need to find that handle quickly. Go deeper. Deeper के ऊपर? डीपर बोल रही है यार,
इतने डीपर जाऊंगा तो ओके। अब ये भागती भी तो नहीं है यार, ये क्या करूँ। पहले मैं खुद ही मना कर रहा था इससे, और अभी मैं खुद ही बोल रहा हूँ ये भाग क्यों नहीं रही है। मुझे यहाँ पर जाना चाहिए। हाँ अभी आया ना क्राउच, डीपर जाने को बोल रही है। एक सेकेंड, यहाँ पर कुछ है, यहाँ पर भाई डीपर बोल रही है यार। डीपर मुझे डर लग रहा है डीपर। एक सेकेंड, यहाँ पे इतनी सारे, ओ भाई भाई किसी की मरवा दिया। डीपर के चक्कर में मैं ना मर जाऊँ इधर। मैं किधर आ गया? ओके ओ भाई डरा दिया उसने। हैंडल मिल गया, हैंडल मिल गया मुझे। यहाँ तो जा सकता हूँ मैं। खुल जा। किधर से आया था मैं? ठीक है ओके। ये बंद हो चुका है। भागो भागो भागो। किधर गई वो? एक सेकेंड, ये कौन है अभी? इसने इसकी सारी पावर्स ले लिए हैं। ऐसा तो उसमें होता था प्रोटोटाइप गेम में। ओके ऑल राइट, ये क्या मजाक है। एक सेकेंड, ये क्या सीन हुआ इसके हाथों? ये क्या चीज है? भाई ये फ्लैश व्लैश जैसा मुझे लग रहा है कुछ, क्योंकि फ्लैश मूवी में होता है। ओ भाई रन, किधर भागू मैं? खुल जा। कहाँ भागू मैं? ओ भाई इतने सारे लोग हैं, गेट क्यों नहीं खुल रहे? अबे गेट खुल जा, मरवा दिया। ओ भाई खुल जा यार जल्दी यार, क्या कर रहा है तू? ओ नहीं, खुल गया। फाइनली ओके। मैं किधर हूँ मुझे कुछ पता नहीं चल रहा, मैं किसी कासल में हूँ इतना पता चल रहा है बस। और यहाँ से भागना है। फाइनली अभी रास्ता नहीं इधर। ये कुछ सीन गलत हो रहा है। इसके पास कुछ पावर्स तो है, लेकिन वो पता, इसको नहीं पता कि कैसे यूज़ करते हैं, और मुझे भी नहीं पता कैसे यूज़ कराना है। एक सेकेंड, हैं ये क्या है? रास्ता कैसे खुल गया? ओहो शिट, पूरे कपड़े गंदे हो रहे हैं। ओके ये पता नहीं क्या हो रहा है, लेकिन मुझे पता है मैं इस जगह पे आया था पहले भी। इथन जब था, इथन के साथ में आया था। दिस वे ओके, मुझे पता है किधर किधर जा रहे हैं रास्ते। कुछ मिल जाए यार। ऑल राइट किधर हूँ मैं? एक टनल के अंदर, और जो टनल है इसके बारे में भी नहीं पता है किधर जाएगी। ओके मैं ये एल्सिना के कासल में हूँ, क्योंकि मुझे याद है ये एल्सिना के कासल का ही व्यू है। और अभी ईथन यहाँ पे फंस गया था, और अभी ये यहाँ पे फंस चुकी है। पता नहीं मदर मिरांडा तो यहाँ पे है नहीं, तो कौन है? एक सेकंड, ये क्या नौ नौटंकी हो रही है? What are you? Not enemy. Okay. What were those things? What is happening here? Leave now. How? What is this? Where am I? Go while you can. Huh? Not until I get this out of my body. There's a crystal here that will remove the mold. I need to find it.
ये वही क्रिस्टल है जिसके बारे में मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, ये उसको चाहिए है, तब ये यहाँ से जाएगी. टू डेंजरस. Who are you? My guardian angel? Do you have a name? If you're an angel, then Gabriel? Michael? Michael. Okay. Michael. All right. What now? ये बोल रहा है यहाँ से भागो, डेंजरस है, मूव. सबसे पहले तो अपनी सराउंडिंग ये देखनी है कि भैया इनके अंदर कोई लॉक पिक मिल जाए, कोई गेट वेट खुल जाए. ओ हो हो, यही टांगा था ना उसको. नहीं ये वो रूम नहीं है. नहीं यही टांगा था यार उसको, अपने इथन को. ऑल राइट, ये किसी डॉग के बारे में नोट वगैरह थे. इधर आग पता नहीं किसने जलाई, माइकल ने चलाई नहीं होगी. इसमें कुछ भी नहीं है, हटाओ. मतलब इस रूम में कुछ भी नहीं है, आता तो अनएक्सप्लोर्ड रहती वो चीज़. इसमें चलते हैं. मूव. फर्स्ट एड. भाई आगे की तरफ भी ऐसे ही कुछ, इसी की जैसी कुछ ले पड़ी हुई है. ठीक है, तो मुझे फर्स्ट एड किट मिल चुकी है, मुझे फर्स्ट एड लगाने की जरूरत नहीं है. ये क्या सीन हो रखा है. You need to. अब ये कौन है भाई, कौन है आगे? इधर कुछ है क्या? नहीं है. चलो इस गेट के अंदर चलो. ये किसकी आवाज है? यहाँ पर इस कासल में कोई और आके रहने लगा क्या? ये मत, ये एल्सिना दिमित्री सिंह का कासल है और यहाँ पे पता नहीं अभी कौन रह रहा है. एक सेकेंड, ये क्या कर रहा है भाई? इसकी जैसे कितनी है यार इधर. ऑल राइट ड्यूक, ये तो अच्छा था ना. It would have made the chase that much more. अजी चार चार आंखें कैसे हो गई? Let me go, let me go. It would seem this little rabbit lacks the necessary fortitude. All right. एक सेकंड. A pity. You had shown a little grit and actually escaped that. ये विलन है क्या? Crystal would now be yours. All right. और जो क्रिस्टल है वो इधर है. एक सेकेंड. ओके, तो यहाँ पे जो लड़कियाँ हैं उनको रैबिट बोला गया है और इसी के बारे में उस नोट्स में लिखा था. ये क्या कर रहा है भाई? खुद तो भाग नहीं पाएगा, मोटे तुंद बढ़ा रहा है उधर और अभी मरवा दिया. आई गॉट एस्केप द मॉन्स्टर्स, मरवा दिया. यहाँ पर एक गेट बंद है, उसी के अंदर बैठा रहता रहता था वो भाई. मॉन्स्टर से एस्केप करना है यानी कि मुझे रेड रेड वाली जगह पे नहीं जाना है, सीधी सीधी बात है. वो भाई लॉक्ड है इधर से. बचाओ बचाओ या बचो इधर से. अब गेट बंद ना हो जाए. ओके, अरे यार मरवा दिया. किधर जाऊं मैं? ओके मैं, इट्स क्या, इट्स डेंजर. ठीक है, नीड वेपन. ओके गन, गन किधर मिलेगी? सीरियसली गन तो चाहिए पड़ेगी. वेयर एम आई गोना गेट अ गन? टच माय वर्ड्स. ऑलराइट, this. Okay, तो गन जो है मिल चुकी है. वाओ, गन क्राफ्ट हो गई. आ जाओ, तुम्हारी तो आ जाओ. तुमने बहुत लोगों को परेशान किया ना. पॉइंट एंड शूट. अब इतना तो मुझे भी आता है. चलो मजा आया, आया मजा. लेकिन भाई 6 गोली थी,
खत्म खेल। अरे इसमें यार गोली लिमिटेड है। ओके अब गोलियों के लिए मुझे ढूंढनी पड़ेंगी चीज़ें। चलो कोई दिक्कत नहीं, गोलियां भी ढूंढ लूँगा मैं, इधर किधर होंगी। ओके कुछ गोलियां मिली हैं 12, रिलोड मारता हूँ मैं। अब मुझे सबको हेडशॉट से निपटाना पड़ेगा, क्योंकि हेडशॉट मारूंगा तो गोलियां कम लगेंगी। अब यहाँ पे ड्यूक नाम का कोई वो भी नहीं है, और इसके अंदर कुछ रखा है क्या? नहीं कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो मुझे मॉन्स्टर से छुटकारा पाने के लिए तो मिल चुका है उपाय, लेकिन अब मैं जाऊँ किधर? ये गेट बंद है, इसको तोड़ सकता हूँ मैं ना, इसको तोड़ के देखूँ क्या पूरा क्या कुछ। देख गोलियाँ फालतू वेस्ट नहीं करनी है मुझे, दो गोलियाँ वेस्ट हो चुकी हैं, वापस आता हूँ। मुझे रैबिट बहुत पसंद है ना, आ जाते तेरी तो। एक्वायरिंग द एक्वायर द प्यूरिफाइंग क्रिस्टल, ठीक है मुझे क्रिस्टल चाहिए। और हीरा क्रिस्टल, आजा हाथ आजा। कैसे आएगा? अ लास्ट ग्लोइंग विद अ पेल ब्लू लाइट, कैसे आएगा? ओके ठीक है, यहाँ मुझे कुछ लगाना पड़ेगा। देयर इज एन, ओके क्या है? देयर इज एन, क्या कुछ लिखा था ना? देयर इज एन, देयर इज एन इंटेंशन वेयर समथिंग कैन बी इंसर्टेड। ओके ठीक है, यहाँ पर भी कुछ लगेगा, ठीक है। मतलब मुझे दो तीन चीज़ें चाहिएगा, ठीक है, एक दो तीन चीज़ें चाहिए मुझे। और इसमें कुछ लिखा है, द डिसिप्लिन सबमिट्स अ मार्क ब्रॉन्ज सिल्वर गोल्ड विद ए ग्रैब अरेट द लाइट शैल बी रिलीज। ओके तो यहाँ पर ना मुझे तीन मार्क्स चाहिए, ब्रॉन्ज सिल्वर और गोल्ड, और उसके बाद ये जो लाइट है ना ऑटोमेटिकली रिलीज हो जाएगी। अब मुझे मार्क्स ढूंढने हैं, ठीक है, फाइंड थ्री मार्क्स। अब मुझे किधर मिलेंगे ये मुझे ढूंढना पड़ेगा बारी बारी से, और इतनी आसानी से नहीं मिलने वाले हैं जहाँ तक मुझे लग रहा है। यहाँ पर ना ये मेन हॉल है, और अगर इस दरवाजे पे मैं जा सकता हूँ, वैसे ऊपर की तरफ भी जा सकता हूँ। सबसे पहले ऊपर का तरफ का जो एरिया है ना वो यहाँ पे एक्सप्लोर करके आता हूँ, क्योंकि भाई ये ड्यू की यार इसमें खतरनाक बन रखा है। पहले तो मैं उसे कितना बढ़िया समझता था, और मैं यहाँ पर भी नहीं, रास्ता ही बंद है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो भाई उस केन ने ना मुझे ऐसी मुसीबत में फंसा है ना कि क्या बताऊँ मैं। गोल्ड इसमें है क्या वो? नहीं, मुझे गोलियाँ बचा के रखनी पड़ेंगी। और इधर कुछ खुलेगा क्या? कुछ नहीं खुलेगा, इधर कुछ नहीं है। और राइट यहाँ पे शॉर्ट गन है, ओके मेरी फेवरेट। बट यहाँ कोई चाबी लगेगी, चाबी नहीं है मेरे पास। ग्रांट मीन दैट विच सीज द ट्रूथ विथ थ्री आईज, पहले नहीं थी ये शॉर्ट गन इधर, अभी ड्यू भाई साहब ने रख दी होगी ईथन की चुरा के, क्योंकि वो तो है ही एक ट्रेडर। अब यार किधर जाऊँ? इधर जाऊँ? यहाँ के लिए मुझे प्लायर चाहिए, जो कि मेरे पास नहीं है। गलती है, मेरे पास कुछ नहीं है अभी। ये क्या है? गोलियाँ। यहाँ पे और भी कुछ चीज़ें हो सकती हैं, हो सकती हैं क्या? हाँ यहाँ पे यही चीज़ है जिसको कि मुझे ओपन करना है, इसके अलावा तो यहाँ पे कुछ है नहीं। तो मेरे हिसाब से मुझे इस वाले गेट के अंदर जाकर देखना चाहिए। अगर बाकी सबके पास भी ऐसी गनमन होती तो कितना बढ़िया होता। यहाँ पर भी कुछ नहीं है, यहाँ पर ना मैंने उसकी एक डॉटर को मारा था। ओके हेलो, आ जा तू, आ जा तुझे हेडशॉट निपटाता हूँ, आ जा। अबे नहीं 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 नहीं, क्या सीन था ये? ये ले, मैं तीन चार गोलियों में नहीं मरते, मेरी हेल्थ कम हो चुकी है, लेकिन इतनी कम नहीं हुई कि मैं एक हेल्थ किट लगाऊं, मतलब हेल्थ किट नहीं यार, मेडिसिन लूं। मुझे लगा था मेरी, अरे क्या बताऊं, गन ना स्ट्रांग है, पावरफुल है, तो मार देगी तीन चार को ऐसे ही एक ही गोली में, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। हाँ बोल्ट के ड्रेस मिल चुके हैं, इधर से बंद है, ठीक है। मैं बोल्ट के ड्रेस वाला जो गेट है उसको तो ओपन कर सकता हूँ। ऑल राइट मैं वापस तो आ चुका हूँ ओवर हेयर, ठीक है, क्या बात है, शुड हेल्प। मुझे कुछ कुछ गोलियाँ दे दी उसने, आई कांट। व्हाट? सो आई एम ऑन माय ओन, ग्रेट, बढ़िया। चलो गोलियाँ तो मिली, गोलियाँ ही दे दे यार, वही काफ़ी है मेरे लिए इस टाइम पे। बस थोड़ी सी तीन चार गोली एक्स्ट्रा दे दिया कर, और हो सके तो शॉटगन की भी दे दिया कर, शॉटगन मेरी फेवरेट गन है।
ओके तो मैं आ चुका हूँ बाहर की तरफ। हर्ब किधर है? उठाओ भैया हर्ब, उठाओ, काम में आएगी। ओके मास्क ट्रैप्ड ब्रेक कोर कोर यू मीन दैट ग्रॉस लंपी थिंग हाउ एम आई सपोज्ड टू ब्रेक इट यूज योर पावर्स माय पावर्स I literally came here to get rid of them. Only way. Okay. Okay. तो इसकी powers को use करना सिखा रहा है जो भी है ये Michael. What am I supposed to do? Need amplifier. अभी क्या चीज है? Keep going through door. ओके okay, तो यहाँ पर इसको अपनी पावर चाहिए और उसी के बाद यहाँ पर ये जो मास्क है ना, ये वाला जो मास्क हमें लगा हुआ है ये निकाल पाएगी, क्योंकि मेरे हिसाब से ये ना ब्रॉन्ज कलर का मास्क है। आई कॉन्ट रीच द मास्क, तो मुझे उसको तोड़ना पड़ेगा और उसको तोड़ने के लिए मुझे इस वाले गेट में जाना पड़ेगा जो कि मुझे बताया गया है। किधर गया ये ये वाला गेट? हाँ, तो इसमें चल कर देखते हैं। कुछ एम्पलीफायर वगैरह नाम की कोई चीज़ चाहिए मुझे। भाई यार ये इसके कासल में बहुत डर लगता है मुझे भाई। यहाँ पर ना और भी बच्चियाँ आई थी, ये मेरे हिसाब से मेरे पावर से खुलेगा। और यहाँ पर कुछ है, गन पाउडर, ठीक है। ऊपर की तरफ ही जाना चाहिए मुझे। हाँ तो इसकी भाई यहाँ तक आई हैं बच्चियाँ, ये क्या सीन हो रखा है? एम्पलीफायर चाहिए मुझे, केमिकल फ्लूइड, ओके कॉम्बिनेशन है। फर्स्ट क्राफ्ट फर्स्ट एड ओपन इन्वेंटरी, क्राफ्ट फर्स्ट एड मुझे अभी ज़रूरत नहीं है फर्स्ट एड की, कि मेरा यही दिमाग ख़राब है। ओके क्या सीन है ये? ऑलराइट कौन डरा रहा है ये? तेरी तो और है क्या? ठीक है पीछे तो खिड़की है। ओ भाई, अरे यार चलो मुझे पता चल चुका है तीन गोलियां मर जाते हैं, ठीक है भाई। क्या है? अबे यार इतने सारे नहीं यार, गोलियां कम है मेरे पास। ये ले ये ले ये ले, अबे गोलियां कम है मेरे पास। अरे नहीं यार मरवा दिया, मेरे पास एमो नहीं है, एमो क्राफ्ट करने दो। आ जा भाई, आवाज कैसे निकालते हैं यार ये लोग? और यहाँ पे कोई दरवाजा है? हाँ यहाँ पर दरवाजा है, इसके अंदर मैं जा सकता हूँ। वो किधर में? वेटिंग रूम, ठीक है। केमिकल फ्लूइड, देयर इज अ ग्रॉस लंपी थिंग ग्लोइंग देयर, मुझे भी पता है लेकिन मेरे पास पावर्स नहीं है ना अभी। यहाँ पर भी कुछ है इस साइड में, उसको मैं लेके नहीं जा सकता क्योंकि वो साइड में है। इसी चक्कर में सूटकेस टाइप का कुछ, बैग टाइप। ओ भाई नो वे आई एम वेटिंग थ्रू दैट, मे बी आई कैन फाइंड अ वे अक्रॉस।
अरे भाई लाइट चालू कर दो यार, मोमबत्ती लगाने में क्या दिक्कत है तुम्हें? ठीक है चलो, यहाँ पर मेरे हिसाब से ईथन भी आया था एक बार, और ईथन ही आया था यहाँ पे, और इसके बाद सीधा वो बाहर की तरफ पहुँच जाएगा, मतलब अपनी ये जो रोज है, बाहर की तरफ नहीं मतलब ऊपर की तरफ जहाँ पे क्लॉक है शायद, वहीं पर। हाँ हाँ यही यही जगह थी वो, यहाँ पर ही मुझे मिल सकते हैं। कुछ और एमो नहीं बना सकता क्या मैं? बना लिया क्या मैंने? बढ़िया, यहाँ पर मिला था लास्ट टाइम तो मुझे। यहाँ पर कुछ हो सकता है लेकिन नहीं है, इस जगह पे कुछ ना कुछ तो है लेकिन मैं उसे अभी एक्सप्लोर नहीं कर सकता क्योंकि बहुत सारी जगह है तो लॉक है। यहाँ पर कुछ है? नहीं है। ऑल राइट दिस ओके, ये एम्पलीफायर है, ये क्या चीज़ है? So, ये भी फ्लास्क है। फोकस फोकस ऑल राइट ये शायद इसकी पावर्स को एम्पलीफाई करने के लिए। डिफरेंट समहाउ यूज ऑन कोर, ट्राई नाउ। ऑलराइट लेट्स सी इफ दिस वर्क्स। ये अनस्टेबल है, जो भी है, जो भी चीज है ये अनस्टेबल है। पता नहीं कोर पे यूज करने को कहा है लेकिन मुझे कुछ समझ नहीं आया, कुछ पल्ले नहीं पड़ा मेरे। केमिकल फ्लोट और राइट, तो यहाँ पे ना काफ़ी सारी चीज़ों में कुछ ना कुछ रखा हुआ है लेकिन अभी तक कुछ समझ नहीं आ रहा है क्या रखा हुआ है। खैर मुझे इसको कोर पे यूज़ करना है लेकिन मुझे सही में नहीं पता। ओके कोर, ओके फोकस हेयर डिस्ट्रॉय मोल्ड कोर्स, ठीक है ओके। वाओ हैंडगन एमो मिल गया, समझ गया मैं, समझ गया मैं, मुझे फोकस कैसे करना है मैं समझ गया। ओके इसकी तो, ओ नहीं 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 बढ़िया ये हुई ना कुछ बात। ऐसे तो मैं इसको हर जगह से साफ कर सकता हूँ जो कि एक बढ़िया बात है। मुझे कुछ नहीं करना है, बस मुझे एक क्लिक करना है और वो गायब, बिल्कुल सही चीज़ है। बस इसको उठा के मुझे ओके, यहाँ पे गन पाउडर है। खैर बस अभी एमओ काफ़ी है तो बट क्राफ्ट कर लेता हूँ क्योंकि एमओ सबसे बढ़िया चीज़ है इधर, एमओ मिलती रहे ना बस मज़ा ही आ जाएगा। और यहाँ पे कुछ नहीं, यहाँ से निकलना चाहिए। ओ भाई भाई क्या यार, अनचार्टेड में वो बन रही है क्या यार ये सीधा जंप? एक गलती मेरी है, मैंने से कुंदा दिया। मेरी हेल्थ तो ओके, हेल्थ में मेरी डाउन है थोड़ी सी। अब यहाँ से निकलने का रास्ता नहीं है। ओके कुछ हो क्यों नहीं रहा, थोड़ा आगे की तरफ जाना पड़ेगा। ओके ठीक है वो जगह आया। ये जो भी चीज मिली है ना मुझे एकदम एक नंबर चीज मिली है मुझे, अब मेरे लिए ओए कौन है ओके ये है। हेलो इनकी बस आवाज़ चेंज कर देनी थी, थोड़ी आवाज़ चेंज हो जाती ना इनकी बस मज़े ही आ जाते।
ऑल राइट, दोनों रास्ते बंद हैं लेकिन मैं इसको ठीक कर सकता हूँ। यहाँ पे जो भी मिल रहा है मैं फटाफट से ले लेता हूँ। क्या मिल रहा है? हाई कैपेसिटी एमो गन, मतलब वो फटाफट से इसको इसमें इक्विप करता हूँ। हटाओ और लेमी, इसको तो मैंने भेज दिया था, ठीक है 16 एमो रख सकता हूँ मैं, बढ़िया चीज़ है। मतलब अगर ये एमो बढ़ रही है तो हो सकता है जो मॉन्स्टर्स है वो भी बढ़ जाए। ये कैसे ओपन होगा भाई? इसका कहीं अंदर से रूट है, मतलब ये यहाँ से ओपन नहीं होने वाला। इसको यहाँ पे ओपन कर सकता हूँ बट मैं, और इसमें ना मुझे इन फ्लास्क को तोड़ने के लिए ना, एक सेकंड, क्लियर है ना? हाँ, मुझे इन फ्लास्क को तोड़ने के लिए ना वो भी नीचे, और अगर मैं इनको हटा दूंगा मतलब इनको बेकार कर दूंगा तो यहाँ पे मेरे लिए भी आसानी होगी, क्योंकि वो लोग ना यहाँ पे और नहीं आ पाएंगे जो मॉन्स्टर्स की बात कर रहा हूँ मैं। केमिकल फ्रूट था इधर, सब कुछ क्लियर है? क्लियर है, चलो इधर से अभी। ऑल राइट, रास्ता एकदम साफ। ओ हेलो, अबे नहीं, शेट शेट शेट, नहीं चार गोलियां मरेंगे अब ये। अरे यार नहीं यार, मुझे शॉटगन चाहिए, मुझे शॉटगन चाहिए। गलती हो रहा है सीन, ठीक है। मैं किधर जाना चाहिए मुझे, ठीक है मैं वेटिंग रूम से आया हूँ, ठीक है तो मुझे सामने जाना चाहिए यानी कि वहाँ पे, और यहीं पे मास्टर्स मिले थे ना मुझे, हाँ यहीं पर ही जाना चाहिए। ये भी, इसका भी वो नहीं है कि मैं इसको डिस्ट्रॉय कर सकूँ। खैर यहाँ पर जाना चाहिए क्या? लॉक्ड है, मुझे 4-5 गोली यूज़ करनी पड़ेगी उनको मारने के लिए, क्योंकि वो भी ना थोड़े से स्ट्रांग हो गए हैं अब, मेरे पास ज़्यादा बड़ी। ओके बाहर की तरफ कोई है? कोई बड़ा मॉन्स्टर है बाहर की तरफ? इसको मैं खोल नहीं सकता, पता नहीं इसके लिए कोई चाबी लगेगी जिसमें 3 आँख हो शायद। यहाँ पे चला गया वो जो भी था। गन पाउडर मिला है थोड़ा सा, इसको मैं यहाँ से हटा नहीं सकता, ठीक है। ये मतलब पहले नहीं था ये ब्लॉकेज, लेकिन अभी अभी आ गया है, कोई दिक्कत नहीं है। मुझे ब्रॉन्ज मार्क्स चाहिए। ये क्या है? एक सेकेंड, इसके हाथ में सिल्वर वो है ना, सिल्वर मास्क है, कहाँ मिलेगा? मोनोकुलर डोर डीप इन द बेसमेंट, ठीक है सिंगल आई है। मोनोकुलर डोर डीप इन द बेसमेंट, ठीक है बेसमेंट में मिलेगा मुझे। ओपन द मोनोकुलर डोर, पहले ये तो ले लूँ मैं मोनोकुलर वालों। उसने मेरी सही में हेल्प किया है, अगर वो रहती है ना मतलब तो पता रहता है कि हाँ चलो कोई तो है। मुझे बस यहाँ से ज़्यादा कुछ नहीं करना है, मुझे बस मास्क लेना है और यहाँ से निकलना है। ओके इसको भी निकाल देता हूँ, भागने में आसानी होगी, मेरे पास अनलिमिटेड पावर तो है ही। ओके अभी मुझे डीप इन द बेसमेंट में जाना पड़ेगा, और डीप इन द बेसमेंट के लिए मुझे कहाँ जाना पड़ेगा? सिंगल आई है ना, हाँ सिंगल आई यहाँ पर है। मोनोकुलर की मुझे यहाँ पे की चाहिए होगी, मोनोकुलर वाली, उसी के बाद यहाँ पे कुछ हो सकता है। डाइनिंग रूम में कोई कैबिनेट थी क्या? ट्राईकोलर टैबिनेट, हाँ हाँ थी, तो ट्राईकोलर टैबिनेट कैबिनेट। मेन हॉल में था डिसिप्लिन स्टैच्यू, और यहाँ पे ट्राईकोलर की, यहाँ पे ट्राईकोलर की लगेगी। डाइनिंग रूम में वापस जाऊँ,
ठीक है, डाइनिंग रूम का रास्ता किधर से था? हाँ मुझे यहाँ पर जाना है, ये है रास्ता, लेकिन इसके लिए मुझे चाबी वगैरह चाहिए पड़ेगी जो कि मेरे पास है नहीं है। अब इसके लिए ना मुझे यहाँ पे चाबी ढूंढनी पड़ेगी, तो फटाफट से चाबी और ढूंढ लेते हैं। मैं अभी वहाँ गया था ना, ठीक है यहाँ पर कुछ है? यहाँ पर कुछ नहीं है, मुझे इस डाइनिंग रूम में वापस जाता हूँ, शायद से वहाँ पे कोई चिक्की वगैरह मिल जाएगी मुझे। ओके रेस्ट, रेस्ट करूँ, क्यों करूँ रेस्ट? व्हाट्स रॉन्ग? Everything. None of this was supposed to happen. No. The reason I came here hasn't changed. I need that crystal. Okay, ये कुछ दे रहा है. Okay. पहले मुझे ammo मिली, अभी मुझे first aid medikit मिली है. ठीक है. मतलब उसको पता रहता है शायद मेरे पास क्या नहीं है. और मुझे वही दे दी है. अभी मैं जाऊँ किधर? ये कैबिनेट है क्या कोई? हाँ यहाँ पे ट्राई कलर की चाबी लगेगी, उसके बाद ये खुल जाएगा, फिर मुझे यहाँ से शॉटगन मिल जाएगी। मेन हॉल में भी कुछ है, इसको और मैं देख लेता हूँ। डिसिप्लिन स्टैच्यू, उसके बारे में तो मुझे पता है, मुझे जाना है इधर है, चाबी मेरे पास है नहीं है। बट मैं यहाँ पे आया हूँ तो हो सकता है, एक सेकेंड, मैं यहाँ से आया था ना तो मैं ऊपर की तरफ भी तो जा सकता हूँ ना। अब मैं हर गेट ओपन कर सकता हूँ मेरी पावर से, या सबसे पहले तो जस्ट जाके ना मैं ये ओपन करता हूँ। ओके ये गेट मैं इसलिए ओपन नहीं कर रहा क्योंकि यहाँ से अगर वो ड्यू के और वो बाकी सारे सबके सब आ जाएंगे तो मेरे लिए परेशानी है, इसलिए मैं अभी वो ओपन नहीं करूँगा। हैंड ड्रॉन मैप, ठीक है एक सेकेंड, किधर है हीरा? ड्रेसिंग रूम में, ड्रेसिंग रूम में मुझे सिंगल आई की जो की है वो मुझे मिल जाएगी। ठीक है ड्रेसिंग रूम मुझे पता है किधर है, आगे की साइड ही है ड्रेसिंग रूम। ठीक है यहाँ कहीं ड्रेसिंग रूम है। ओके ये है क्या? ये नहीं लग रहा मुझे मैप में, मुझे फिर से देखना पड़ेगा। मुझे ना यहाँ पर जाना है, मैं फालतू में इधर नहीं जा रहा, जहाँ जहाँ बोला गया वहाँ वहाँ चलते हैं। ओके ये भी खुला है, यहाँ पर भी कुछ है, केमिकल फ्लूट, ठीक है यहाँ पे मुझे तीन आँख वाली जो चाबी है ना वो मुझे मिल जाएगी। ये क्या है? शिप पेंटिंग। ओ भाई रॉक पेंटिंग, इनका करूँगा क्या मैं? अ पेंटिंग ऑफ वोल्फ्स, अ पिक्चर इज फिक्स्ड इन द प्लेस, कार्ड बी रिमूव्ड। ठीक है कि यहाँ पर कोई पिक्चर थी। ओके द पिक्चर फ्रेम इज एम्प्टी, इन पिक्चर को करूँगा क्या मैं पता नहीं। खैर यहाँ से उस रूम में चलता हूँ पहले। अबे ऑल राइट एक सेकेंड, इसका ये रहा। माय वर्ड यू आर जस्ट फुल ऑफ सरप्राइजेस। एक सेकेंड, ओके ये क्या मजाक है? भागो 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 इधर से, भागो भागो, अबे हटो भाई। ओह शिट यार, अरे नहीं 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 नहीं, दो दो हैं इधर, भागो इधर से। ये क्या है? ओके ठीक है, वाह इसने बहुत हेल्प कर दी। ठीक है जो की है वो यहाँ पे नहीं है, वो कहीं और है। डोंट गो टू वीक, क्या करूँ? ठीक है ए बिहाइंड बिहाइंड फायर प्लेस, ठीक है ये तो मुझे भी पता है। वाह
ये जो पावर्स है ना, ये बढ़िया काम भी, बढ़िया काम के पावर है ये केमिकल फ्लूट। गोली कितनी है? गोली क्राफ्ट करता हूँ उससे पहले, ठीक है। अभी चाहिए कम से कम 8-10 गोलियाँ तो बैकअप में होनी चाहिए। और यहाँ पर भी कुछ आ रहा है, टेक दिस। ओके, अभी फटाफट इसको भी कैप्चर उठा लेता हूँ जो भी चीज़ है। यहाँ पहले टूटा हुआ था ना ये, किसी ने रिपेयरिंग करवा दिया क्या? चलो ये मुझे मिल चुका है, ये न्यू वेरिएंट है। और मेरी पावर्स स्ट्रांग होती जा रही है, स्ट्रांगर ना हो। बढ़िया, एक सेकेंड, फोकस ऑन एनिमी। वाओ, बढ़िया, ये चीज सही थी यार, मस्त पावर है अपनी रोज के पास सही में। और कुछ नहीं आ रहा यहां पर, कुछ भी नहीं है। हैंडगन एमो, चलो ऑल क्लियर। यहां तो चलते नीचे, लेकिन मुझे तो चाबी लेने के लिए आया था ना मैं यहां पे, चाबी मुझे मिली नहीं, लेकिन कुछ और पावर्स जो है मुझे मिल चुके हैं। दिस टू, ये क्या चीज है? स्प्रिंग ऑफ वाइट सेज। ओके यूज, ओके चलो समझ गया, बी केयरफुल। अभी थोड़ी बहुत पावर्स तो आ चुकी हैं और मुझे जाना है अभी नीचे की तरफ, क्योंकि यहाँ पर एक सेकंड गैलरी में कुछ, ठीक है, गेट द मोनोकुलर की। अबे की तो मैं तब लूँ तब मुझे मिले की, ठीक है। आ जाओ एनिमी के बच्चों, किधर हो तुम? आ जाओ, वाओ। ओ भाई, नहीं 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 नहीं, बढ़िया, ये एकदम सही, एकदम सही चीज थी। कान खराब हो जाते हैं यार इनकी आवाज सुन के मेरी। ओ भाई, ओ मरवा दिया मेरे पास, वो था ही नहीं। आई शिट, अरे यार मेरे पास वो पावर ही नहीं थी। इसने बहुत सारी चीज़ें कैप्चर कर ली, 1, 2, 3, 4, एक, गलत ही सीन हो रखा है। फर्स्ट एड किट मारो सबसे पहले तो, अब सही है यार। अच्छी खासी चाबी होनी चाहिए थी इधर, बट चाबी नहीं है इधर। अच्छा भला मैं सही था। सेकंड, यहाँ पे नया दरवाज़ा ओपन हुआ है। ओके, हैंड गन है वो भैया, की मिल जाए यार मुझे। ओके, तो मॉनिकुलर जो की है वो मुझे यहाँ पे मिल चुकी है। ओके, तो इस नोट्स में मेरी इसी पावर के बारे में बताया गया है। ये गेट है, ओके मुझे लगा था दीवार है बस। चलो मुझे की तो मिल चुकी है, यहाँ पे कुछ और है? नहीं है, मतलब कि यहाँ से मैं निकल सकता हूँ क्या? एक सेकेंड, हाँ मैं निकल सकता हूँ, बट ये गेट मुझे किधर लेके जाएगा? ड्राइंग रूम में, ओके। एक सेकेंड, इस रूम में पहले भी आया हूँ ना, हाँ ठीक है समझ गया। मुझे अभी सीधा सीधा जाना है, जहाँ से आया था वहीं से निकल गया, अभी सीधा सीधा जाऊँगा तो बच जाऊँगा। ओके, सामने की तरफ एनिमी है, बाहर की तरफ। मार दिया, फाइनली मार दिया। चलो पीछे की साइड कोई नहीं होता ना, तो बस अभी मुझे इसको डिसेबल करना पड़ेगा।
हो जाए डिसेबल, हो गया। क्या मेरे पास 3 पावर्स और एक्स्ट्रा में है तो कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे जितने भी जूते हैं ना, ये सारे ना बच्चों के जूते हैं। मैं क्या सोच रहा था, ये मिस्टर की है जो कि हमें लैब में मिला था उसके जूते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। मुझे चाबी मिल चुकी है, सबसे पहली चाबी, और इस चाबी का मुझे पता है मुझे यूज़ किधर करना है। बट उससे पहले यहाँ पे जो मास्क है ना, ये मैं लगा देता हूँ। चलो, मास्क, ब्रॉन्ज मास्क, ठीक है, यहाँ नहीं लगेगा शायद, ऊपर के साइड लगे ब्रॉन्ज ना। यहाँ पे ऊपर ग्रीन कलर का मास्क ऑलरेडी लगा हुआ है, यहाँ लगेगा, यहाँ भी नहीं लगेगा, ठीक है, यहाँ लग जाएगा, लग गया, ओके। तो जो लाइट है वो चमक गई है, और ये 3 लाइट चमकनी है, ठीक है, समझ गया मैं। ऑल राइट, तो यहाँ पर जो हमें एक मास्क जो है मिल चुका है, और बाकी के जो मास्क हैं, मतलब कि सिल्वर वाला जो मास्क है और जो गोल्ड वाला मास्क है, वो हम ढूंढने वाले हैं शैडो ऑफ द रोज के गेम के नेक्स्ट वाले एपिसोड में। तो अगर आपको ये जो एपिसोड है पसंद आएगा, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिए। और इस गेम का ना, मतलब रेजिडेंट एविल गेम के गेम तो वो है, लेकिन उसके अंदर के एक डीएलसी पार्ट, मतलब ये जो गेम है शैडो ऑफ द रोज, ये आपको कैसा लगा इसके बारे में जरूर से मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। तो मैं आपको मिलता हूं नेक्स्ट वाले एपिसोड में ऐसे किसी मजेदार वीडियो के साथ। तब तक लाइफ हमेशा की तरह खुश रहेगा।